ए से एप्पल, एप्पल मतलब सेब। बी से बॉल, बॉल मतलब गेंद। सी से कैट, कैट मतलब बिल्ली। डी से डॉग, डॉग मतलब कुत्ता। ई से एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी। एफ से फिश, फिश मतलब मछली। जी से ग्रेप्स, ग्रेप्स मतलब अंगूर। एच से हैन, हैन मतलब मुर्गी। आई से आइसक्रीम, आइसक्रीम मतलब आइसक्रीम। जे से जग, जग मतलब जग। के से काइट, काइट। एल से लायन, लायन मतलब शेर। एम से मैंगो, मैंगो मतलब आम। एन से नेस्ट, नेस्ट मतलब घोंसला। ओ से ऑरेंज, ऑरेंज मतलब नारंगी। पी से पैरोट, पैरोट मतलब तोता। क्यू से क्वीन, क्वीन मतलब रानी। आर से रोज, रोज मतलब गुलाब। एस से सन, सन मतलब सूरज। टी से ट्री, ट्री मतलब पेड़। यू से अम्ब्रेला, अम्ब्रेला मतलब छाता। वी से वान, वान मतलब गाड़ी। डब्लू से वॉच, वॉच मतलब घड़ी। एक्स से एक्समस ट्री, एक्समस ट्री। वाई से याक, याक मतलब याक। जेड से जेब्रा, जेब्रा मतलब जेब्रा। हो गया।